ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون، ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا، ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما. الحمد لله، ہم سورۃ النور کا انالیسس کر رہے ہیں اور آخری دو آیات جو ہیں آج انشاءاللہ ہم کریں گے، اور اس کے بعد سورۃ الفرقان جو ہے اس کو انشاءاللہ شروع کریں گے جو اس کے فوراً ہی بعد ہے. تو جناب، سورۃ النور کی جو یہ دو آیات ہیں، لاسٹ دو آیات، یہ کون ساتھی کریں گے ہمارے ساتھ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی الحمد للہ سر، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم. لا تجلو، سر لا جو ہے ناہیہ ہے سر، تجلو فعل امر ہے، جمع مذکر حاضر ہے سر، فعل نہیں ہے، ٹھیک ہے. جیم عین لام اس کا روٹ ورڈ ہے، باب فا سے ہے، اور فیل پلس فائل ہے سر یہ، اور دعا رسول جو ہے یہ سر مضاف مضاف علیہ ہو کے مفعول بن گیا ہے. فائل کیا ہے شاید سر اس کا؟ تجعلو کا، لا تجعلو کا فائل سر اپنا انتم سر، انتم صحیح. اوکے، دعا اور رسول مضاف مضاف علیہ ہو گیا، صحیح، مفعول ہو گیا سر یہ اس کا، صحیح. دعا ہے نا، تو یہ حالت نصب میں ہو کے یہ مفعول بھی ہو گیا، لا تجعلوا کا، کریکٹ. اور بینکم ظرف اور مضاف الیہ ہو کے متعلق ہو گیا سر، صحیح. بینکم جو ہے یہ ظرف ہے اور اس کے آگے مضاف الیہ ہے، یہ متعلق ہو گیا لا تجعلوا کا. اور کا دعا جو ہے یہ بھی جار مجرور ہو کے متعلق ہو جائے گا سر. کس کا متعلق ہو جائے گا؟ جیسے دعا کا سر، بلانے کو دعا مفعول بھی کا نہیں ہو سکتا نا، یہ متعلق
सही है। चलें इसको आपके काल जो है हर पे जा रहा है, ये तो बिल्कुल सही है। दुआ इबादिकुम, ये पेचीदा मरकब इजाफी है ना। ठीक दुआ इबादतकुम, यस सर, हो सकता है सर। है भाई, ये पेचीदा मरकब इजाफी है। दुआ इबादिकुम यानी तुम में से बाद की दुआ, यानी ये पेचीदा मरकब इजाफी हो गया। दुआ मुदाफ है जर में काफ की वजह से, बादी जो है ये मुदाफ इलैह है दुआ के लिए, और दुआ का मुदाफ इलाय बादी हो गया। बादी जो मुदाफ भी है या जर्फ आप कह सकते हैं, जैसे आप जी इसको मुदाफ भी कह लीजिए, ये मुदाफ हो गया और आगे कुम मुदाफ इलाय हो गया, तो ये पेचीदा मरकब इजाफी हो गया। और ये दुआ ही जो है ये मजरूर है इस हर पे जारा के लिए। ठीक सर, है जी। ये भी अच्छा, सर और बा हाँ जी, बादन को क्या बनाएंगे, बादल का मफूल मुतलक बनाएंगे सर। किसका मफूल है मुतलक। सर हिडन हिडन फेल का सर। अच्छा नहीं, देखिए हिडन फेल की जरूरत ही नहीं है ना यहाँ पे। चलें पहले इसको हम पीछे से जोड़ते हैं। अच्छा ये शायद सब तो कह रहे हैं ये का दुआ इबादी कुम भी जो है ये मुतालिक हो जाएगा, और किसी साथी ने जो है अगर कोई किया है तो उनकी क्या राय है, किसको क्या चाल है, बनाना है। तो दो दो मैंने मफूल किया के था लिए जो जाल है, कि हाँ फुरकान बताइए। ठीक जाल है के दो मफूल होते हैं। है, जाला के दो मफूल होते हैं सही ना, तो दूसरा मफूल किधर है। एक तो हो गया दुआ और रसूली, तो हाँ ये असल में बादन, जाला का, हाँ जी बादन जो है ना वो दूसरा मफूल नहीं है, ये का दुआ ही बादिकुम जो है ना ये है असल में दूसरा मफूल, ला तजअलू का। अच्छा मुनव्वर साहब या कोई दूसरे साथी भी बता रहे थे, उन्होंने क्या बनाया, जरा बताइए आपने क्या बनाया। कदोआ जो है सर ये मफूल सानी है, हाँ जी ये मफूल सानी। और जो बादन है ये मफूल मुतलक है कदोआ का। मफूल मुतलक की जरूरत नहीं है मुनव्वर साहब, मैं अच्छा अभी आपको बताता हूँ बादन के बारे में भी। पहले का दुआ इबादिकुम, इसके दो एनालिसिस, दो तरह के एनालिसिस हो सकता है। एक तो जैसे आपने बताया कि जी ये ला तजअलू जो है उसका मफूल भी अव्वल जो है दुआ और रसूल है, और इसका मफूल भी सानी जो है वह का दुआ इबादिकुम, आप बोलेंगे हरफे जारा का। ठीक है जी, तो यहाँ पे जो हरफे जारा है ना काफ, ये है बामाना मिसलू, तो ये मिसला दुआ इबादिकुम, तो यहाँ काफ जो हरफे जा रहा है ये बामाना मिसलू है, तो ये हो जाएगा मिसला, हम एनालिसिस के लिए मिसला दुआ इबादिकुम। तो मिसला जो है ये चूंकि हालत है नसब में हम ले रहे हैं, ठीक है जी, वहां मिसला, तो ये हो जाएगा मफूल बिही सानी ला तजअलू। एक एनालिसिस तो ये पॉसिबल है, दूसरा एनालिसिस ये पॉसिबल है कि आपका दुआ इबादिकुम को मुतालिक बना दें, लेकिन किसका, एक महजूफ मफूल बिही सानी का, क्योंकि ला तजअलू को तो दो मफूल चाहिए ना, सही है जी, तो दूसरा मफूल जो है उसको आप महजूफ कर देंगे मफूल बिही सानी, और का दुआ इबादिकुम उसका मुतालिक हो जाएगा उस हिडन मफूल बिही सानी। वाजे है सबको। अच्छा दूसरा जो ये बादन जो है ना इसको मफूल मुतलक बनाने की जरूरत इसलिए हमें नहीं है क्योंकि यहाँ पे दुआ जो है ना, दुआ ये मजदर, ठीक है जी, और हमें पता है जो मजदर है उसका भी मफूल आ सकता है, तो ये बादन जो है ये मफूल है, मफूल भी है दुआ का, ठीक है जी, ये जो दुआ ही है ना यहाँ पर इसका, क्योंकि ये मजदर है और मजदर का भी हमें पता है कि मफूल आया करता है, तो यहाँ पे दुआ जो है उसका ये मफूल भी ही है। चलिए जी, अब जो जी सर, है आप, हाँ मफूल मुतलक माना के एतबार से भी नहीं बनेगा ना, दुआ होता है पुकारना और बादन यानी बाज तुम में से, तो मफूल भी ही है, मफूल मुतलक बन नहीं सकता माना के एतबार से भी। तो इस तरीके से ला तजअलू के दो मफूल हो गए और एक जर्फ, और ये फेले जुमला फेलिया नाहिया हो गया। तर्जुमा कीजिए शायद साहब। बनाओ रसूल के बुलाने को, आपस में बुलाने के मानिंद तुम में से बाज के बाज को। बैन अक्कुम का तर्जुमा कैसे करेंगे, फिर से कीजिए तर्जुमा। आपस में सर, मैंने कहा ना तुम बनाओ बुलाने को, रसूल के बुलाने को आपस में सर। बैनकुम तुम में, सर सही है, तो बिल्कुल सही है। कदुआ इबादिकुम बादा,
पुकारना बाज का तुम में से बाज को। तो जी सर। यहाँ पे अल्लाह सुबहान तआला ने हुक्म दिया सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम को कि जो रसूल का पुकारना है, नहीं जब तुम्हें रसूल पुकारे हैं तो उसको ऐसा ना समझो जैसे तुम में से बाज को करते हैं, यानी वो कोई आम बात नहीं है। जब तुम्हें रसूल बुलाएं किसी चीज की तरफ तो फिर वो हुक्म है, क्योंकि रसूल जो है उनको अल्लाह ताला ने भेजा है अताअत के लिए, अल्लाह के अहकाम को पहुंचाने के लिए। तो अल्लाह के नबी, अल्लाह के रसूल का पुकारना किसी आम पुकारना नहीं है तुम में से जैसे एक दूसरे को तुम पुकारते हो। एक तो ये माना हो गया जो अगले वाले हिस्से से मुताबकत भी रखता है, ठीक है जी। यानी आगे जो है قَدْ يَعْلَمُ اللَّهُ الَّذِينَ يَتَسَلَّلُونَ مِنْكُمْ لِوَاذَا, जो है जब हम करेंगे तो हमें पता चलेगा किसका माना इस माने से ज्यादा बेहतर जुड़ता है। दूसरा माना ये भी किया गया इसका कि तुम अल्लाह के रसूल को इस तरह ना पुकारो जिस तरह आपस में एक दूसरे को पुकारते हो। ये भी हुक्म था जो सहाबा इकराम के लिए था, यानी आपस में तुम एक दूसरे का नाम लेकर पुकारते हो, अल्लाह के रसूल को ऐसे नहीं पुकारना। यानी ये ना कहना या मुहम्मद बल्कि कहना या रसूल अल्लाह, या नबी अल्लाह। तो ये भी एक माना इसका लिया गया है। दोनों माने ही सही हैं, दोनों ही अहकाम जो हैं वो थे सहाबा इकराम के लिए। चलिए शाह साहब आगे चलिए। सरकत जो है वो ताकीद के लिए है। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी डॉक्टर। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम। सलाम रहमतुल्लाह। इसमें जिस तरह हम कह रहे हैं कि मस्दर का जहर मफूल भी हो सकता है, फिर इसका फाइल भी तो हो सकता है ना। हो जो सकता है पहले बिल्कुल वाला मस्दर का बा, मान यानी बादुकुम है, ये बादुकुम है, तो जी, ये बादुकुम जो है ये उसका फाइल है ना। वो उसका फाइल उस वक्त हम बनाए जब वो मुदाफिले ना बने, सही ना। दुआ इबादिकुम मुरक्कब इजाफी में ही उसका माना जो है वो आ गया ना कि तुम्हारे बास का पुकारना, सही है ना। तो अगर वो मुरक्कब इजाफी की तरकीब में ना आता, ऐसा होता दुआ उ बादुकुम, तो फिर कह सकते थे हम, लेकिन ये दुआ मुरक्कब इजाफी की ठीक तरकीब आ गया ना, तो मुदा मुदाफिल आए ओके, माना वही बन गया। ठीक वजह जी शायद सर। सब कद जो है यालमू फिर तहकीक हो गया। हाँ जी और यालमू जो है फेल मुजारे वाहिद मुजक्कर गायब ऐन लाम मीम बाब नून से ये फेल है, अल्लाहु इसमें जलाला फाइल हो गया, करेक्ट और अल्लदीना इसमें मौसूला, सही यतसल्लालूना जो है सर फेले मुदारे जमा मुजक्कर गायब है, सीन लाम लाम बाप तफाउल से सर। सीन लाम लाम तफाउल तजदीद वाला सही है ना। जी सर। तसल्लला सही यतसल्लालू, यतसल्लालू सही से यतसल्लालूना। करेक्ट सही। तो ये हो गया मुदारे, और इसका जो फाइल है वो क्या होगा, इसके अंदर ही हुम। मिनकुम सही है ठीक है। जार मजरूर होके मुतालिक हो जाएगा, और लिवाजा को सर मैंने हाल लिया है सर। सही है। मिनकुम जो है ये मुतालिक हो गया, मुतालिक के फेल या तसल्लालून, और लिवादन जो है ये हाल हो गया, और ये और पूरा जुमला फेलिया हो गया, या तसल्लालून मिनकुम लिवादा, क्या जी बनेगा। सर जुमला फेलिया बन गया सर, ये सिला बन गया इसमें मौसूला के लिए, और ठीक है मफूल बन गया यालमुल्लाहु के लिए सर। सही। तो मौसूल और सिला मिलके जो है मफूल बिही हो गया, फेल या आलम होगा, और ये पूरा जुमला फेलिया हो गया पूरा जुमला फेलिया हो गया। सर। قَدْ يَعْلَمُ اللَّهُ الَّذِينَ يَتَسَلَّلُونَ مِنْكُمْ لِوَاذًا, ماشاءاللہ پورا جملہ فیلیا ہو گیا, کریکٹ ترجمہ کیجیے نا یقینا یقینا اللہ جانتا ہے ان لوگوں کو جو کھسک جاتے ہیں تم میں سے آڑ لیتے ہوئے، نظر چراتے ہوئے کہ سک جاتے ہیں, نظر چراتے ہوئے چلے جاتے ہیں, یعنی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو کوئی نہیں دیکھ رہا, اور نظر چراتے ہیں اور کھسک جاتے ہیں। چلیے جی آگے। آگے فل یا حضر اللذینہ، تو فا جو ہے سر وہ عطف لیا میں نے، اور جواب شرط کے لیے بھی میں نے وہ کہتا جواب شرط، تو پیچھے کوئی شرط میں نے بنائی نہیں سر ابھی تک सही है, फा को अदब भी ले सकते हैं, फसीहा भी ले सकते हैं। जी आगे सर। और लाम अमर है सर, लाम जो है और यह सही हजरी फेर मुजारे वाहिद मुजक्कर गायब हा जाल और रा बाप फा से है, हजरा यह जरू से सर वो लाम लगने की वजह से, लाम कई की वजह से यह जरा हो गया,
लेकिन आगे अल्लादीना से मिलाने के लिए कसरा लगाया गया है। हाँ लामे अमर है साहब, लाहे लामे कई नहीं है लामे अमर, ला, लामे अमर, लामे हाँ अमर, करेक्ट। लामे अमर की तो तरह, लामे अमर वो सही करता है ना, मजजूम करता करेक्ट, मुदारे मजूम हो गया, सही आगे सर। आगे से अल्लादीना मुदारे इसमें, मजूम का समझा। हाँ ठीक है। अल्लादीना इसमें मौसूला, युखालिफूना जो है फेल मुजारे जम्मा मुजक्कर गायब, खा लाम और फा बाब मुफाला से है, खा लफा युखालिफू, करेक्ट, युखालिफू से मुखालिफ युखालिफूना। सही। तो ये हो जाएगा मुदारे जी सर। जमा मुजक्कर गायब, इसका फाइल हम होम जो इसके अंदर ही है। ठीक है, युखालिफ ना, अन अन जो है जारा हो गया सर, और अमर ही मजाफ मजाफ ले के मजरूर हो गया, और जार मजरूर मिलके मुतालिक बन गया। मुतल के फेल युखालिफ होंगे। ठीक है और ये पूरा जुमला फेलिया बन के अल्लजीना के लिए सिला बन गया सर। सही है, ये पूरा जुमला फेलिया जो है ये बना सिला, और मौसूल और सिला क्या बनेगा? मौसूलो सिला बन गया सर। मैंने तो ये यहजरा का फाइल बनाया सर। करेक्ट, बिल्कुल सही है, ये फाइल हो गया फेल या हजार का। ठीक है जी सर। आगे सर अन जो है वो नासबा है, तो सीबा हूँ सही है। फेल मुदारे वाहिद मुजक्कर, और हाजिर का है आन हो सर। गया मसदरिया। ठीक है, तो सीबा हूँ कम मादा था मादा क्या इसका? करेक्ट ये मादा साथ वाव और बा, बाब इफाल से है, अस्वाबा युस्विबू, असाबा आसमा युकीबू। माशाल्लाह, क्या इसका मान होगा इसका? ठीक पहुंचना सर, असाबा उनको ठीक पहुंचा, है युसीबो सही। तो तो सीबा हम जो है ये तोसीबो जैसे बनाया शायद सामने बाबे इफ़ाल से है, तो तोसीबो जो है ये मुदारे है, कौन सा सीगा शायद बसबब सामने मुदाएगा? हाँ जी बसबब अन जो है सर मुदा ये। हाँ जी। चलिए तो शायद साहब, तो सीबा हम जो है ये मुदारे मंसूब हो गया, और ये सीगा कौन सा है? तोसीबो सर ये तोसीबा हाजिर का सीगा नहीं, हाजिर का सीगा कैसे हो सकता है शाहिद साहब? इसका तो फाइल जाहिर है, इसका नहीं फाइल सर, क्या है? इसका फाइल तो सर क्या कहते हैं कि अंता है ना सर, नहीं ना, फितना चुन है ना शायद साहब, हम सब से तो बिल्कुल तर्जुमा गलत हो जाएगा। मालिक सर, मालिक यस सर, यू आर सही राइट है सर, हाँ यस जी। तो सर। ये मुअन्नस का सीगा गायब, तो हम जो है ये क्या हो गया? ये मफ़ऊल बिही हो गया, जी सर, और फितना चुन क्या हो जाएगा? फाइल फिर इसका फाइल हो जाएगा हो गया तो सीबा हो गया। जी सही, तो सर। अन तुसीबा हम फितना चुन। आओ अच्छा, अब आगे जो आओ युसीबा हम आजाब और अनीम, ये बिल्कुल ऐसे ही जैसे तुसीबा हम फितना चुन है ना, बिल्कुल ऐसे ही आओ हो गया था। अब युसीबा हम जो है ये मुजक्कर का सीगा यानी मुजक्कर, पहला, ये मुजक्कर क्यों? जी क्योंकि सर, आदो आजाब और अनीम जो है ना, जो मौसूफ सिफत है, ये मुजक्कर फाइल बन रहा है। है। ठीक है जी, ये मुजक्कर है, आदाब जो है मुजक्कर है। यहाँ फितना चुन मुअन्नस था, तो इसलिए उसका जो फेल आया वो मुअन्नस का आया। अब जो जी फाइल जो है वो आदाब उन अली मुजक्कर है, तो फेल भी वाहिद मुजक्कर गायब का आया। सही है जी। तो इसका ये सेम सर, एनालिसिस हो गया, ये मुदारे है और उसके आगे इसका मफ़ऊल है। अच्छा, अब यह पूरा अन तुसीबहुम फितना चुन औ युसीबहुम आदाब उन अली, इसको क्या बनाएंगे शायद साहब? ये मजदर मौबल की जुमला तरकीब में आके फेलिया बन के मजदर मौबल बनेगा, मजदर मौबल बन के सर ये पीछे युखालिफूना का ना सर मफूल बन जाएगा सर। माशाल्लाह बिल्कुल सही है। ठीक है, तो ये मजदर जो है ये अन मजदरी, और आगे जो मजदर मौवल है यानी आगे जो जुमला फेलिया है, ये मजदर मौवल की यानी मजदर की तावील में आकर आप इसको बना देंगे पीछे यहदर का। सही है ना, जी यहदर सर, जो है इसका मफूल हो जाएगा, जी सर, मफूल भी है ये किसका? यहजर का। चलिए जी, तर्जुमा कीजिए। फल यहजर लदीना, चाहिए कि डरे वो लोग जो मुखालफत करते हैं इसके हुक्म की, कि पहुंचे उनको कोई फितना या पहुंचे उनको दर्दनाक अजाब। बिल्कुल ठीक है जी। तो जरूर थोड़ा का लाइट जरूर डरना चाहिए उन लोगों को जो मुखालफत करते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की,
कि उनको पहुंचे कोई फितना यानी आजमाइश, या पहुंचे उनको दर्दनाक आघात। तो यहाँ पे जो मुनाफिकीन हैं उनके रवैये को हाईलाइट किया गया एक बार फिर से सूरत में, कि जब उनको पुकारा जाता है तो वो नजर बचा के वहां से खिसक जाते हैं। तो उनको वार्निंग दी गई है कि बस उनको डरना चाहिए कि अगर वो अल्लाह के रसूल के हुक्म की मुखालफत करेंगे, उनको डरना चाहिए कि उनको पहुंचे कोई आजमाइश या पहुंचे उनको दर्दनाक आदाब। चलिए जी आगे चलिए शायद साहब। आगे सर, अला इन्ना लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्ज कद यालमु मा अंतुम कद अलैह कद कद यालमु मा अंतुम अलैह वयौमा युरजऊना इलैहि फयुनब्बिउहुम बिमा अमिलू वल्लाहु बिकुल्ली शयइन अलीम। और सर अला है, इसको मैंने समझ में नहीं आया सर, कि हुर्फ इस्तफाम बना सकते अलग नहीं, अला जो है ना ये हर्फ हरफ तंबी है ना, ये क्या तंबी। खबरदार जान लो, तो हरफ तंबी है। और इसको जो है ना हरफ इस्तफ्तह भी कहा जाता है जब ये आयत के शुरू में आता है। ठीक है, तो अला जो है वो हरफ तंबी है, और जब ये आयत के शुरू में आएगा ना, ये जुमले के शुरू में आएगा, तो फिर इसे हरफ इस्तफ्तह भी कहा जाता है, यानी जिससे बात शुरू होती है। चलिए आगे। आगे सर, इन्ना जो है सर हरफ मुशब्बा बिल्फिल ताकीद के लिए सर, सही, और लिल्लाह जार मजरूर होके सर ये इस्मिन्ना तो नहीं बनेगा सर, जार हाँ मजरूर तो ये इस्मिन्ना खबर, नहीं बनता, तो ये खबर मुकदम हो गई। सही खबर मुकदम है, हो गई सर। मुतालिक है। हाँ जी, मुतालिक है, महजूफ खबर मुकदम भी कह सकते हैं, कायम मकाम जी सर, खबर मुकदम भी कह सकते हैं, खबर मुकदम भी कह सकते हैं। और आगे सर माँ जो है इसमें मौसूला है, और फिर समावाते वर्द ये भी जार मजरूर और अतफ मातूफ के उसमें होके मुतालिक हो जाएगा, सिला हो जाएगा इसमें मौसूला के लिए सर। ये मौसूला और सिला को मिला के इसमें इन्ना बना सकते हैं सर। जार मजरूर हो के आपने सिला कह दिया, और मौसूल और सिला जो है ये इस्म इन्ना हो गया। बिल्कुल सही है, तो ये महलन मंसूब होगा, इस्म इन्ना है। ठीक है जी, जी सर, और ये पूरा जुमला इसमें हो गया सर, फिर खबर मुकदम और ये सही मिल गए। सही, ये पूरा जुमला इस्म इन्ना हो गया। खबरदार, चलो बेशक अल्लाह के लिए है जो कुछ आसमान और जमीन में है। जान लो, यकीनन अल्लाह का है जो कुछ आसमान और जमीन में। अब ये लाम जो है ना, लामे जारा हमने पढ़ता है, लामे तमलीक का काम भी करता है, यानी मिल्कियत को जाहिर करता है। यानी अगर यहाँ पे तर्जुमा हम ये करें ना के लिए है, तो भी तर्जुमा हो सकता है, लेकिन ज्यादा बेहतर तर्जुमा अगर हम करें अल्लाह का है। सही है जी, तो इसलिए लामे जारा जो है लामे तमलीक का भी तर्जुमा होता है उसका अक्सर, जैसे कि यहाँ पे है कि जान लो यकीनन अल्लाह का है जो कुछ आसमान और जमीन में, के लिए भी तर्जुमा किया जा सकता है। बेहतर है कि लामे तमलीक वाला तर्जुमा करें। चलिए जनाब आगे। आगे सर, कद ताकीद के लिए है, या अलमो फेल मुजारे वाहिद मुजक्कर गायब एन लाम मीम बाब सीन से सर, और ये सही, फेल प्लस फाइल है, इसका जो और फाइल है वो बाब क्या है, फाइल सर हुआ सर अल्लाह हुआ और किसकी तरफ जा रहा है, हुआ की मर्जा अल्लाह की तरफ। तरफ आगे चलिए। माँ अंतुम, माँ जो है सर इसमें मौसूला है, और अंतुम मुब्तदा और अलई खबर, सही, और जुमला इसमें बन के सिला बन गया, और इसमें मौसूला और सिला बन के यालमो के लिए सर मफूल बनाया है सर मैंने, सही, माशाल्लाह, बिल्कुल सही, और ये पूरा जुमला फेलिया बन गया सर। सही। करेक्ट, यकीनन वो जानता है जो तुम सब हो, जिस पर तुम जिस सब पर तुम सब हो। सही है सर। बिल्कुल सही वाओ अतफ लिया है सर, और सही यौमा जर्फ लिया है सर, और युर्जाउना फेल मुदारे जमा मुजक्कर मजहूल है गायब का सर, रा जीम और एन बाप फा से है, रजा
रुजिया युरजऊ, रजा यरजऊ होता है लेकिन जब मजहूल किया तो रुजिया युरजऊ बना, युरजऊ से युरजऊना बना सर। सर बाप दास से है, जनाबा यदरीबू से ही बाप बनेगा सर। दास आएगा करेक्ट, रजा यरजीऊ, यरजी होता है ठीक है, मुदारा मुदारे जो होता है, यरजीऊ यरजीऊना, और यरजीऊ जब मजहूल बना तो युरजाऊ हो गया, युरजाऊना सही है। तो इसका नायबुल फाइल क्या होगा? इसका नायबुल फाइल सर अपना अपना होम सर। करेक्ट, जो इसके अंदर ही मौजूद है ठीक है। आगे जी आगे सर इलैहि जार मजरूर के मुतालिक हो गया और ये पूरा जुमला फेलिया हो गया सर। सही, तो जो फेलिया इलाही मतलब जो है ठीक है, ये मुतालिक मुजाफले हो बन गया गया। क्यों, सही है। ये पूरा जुमला फेलिया होकर मुदाफिला हो गया मुजाफ जर योमा के लिए यौमा के, करेक्ट और ये ठीक है। दोनों दोनों मिलके सर मैंने शर्त बनाया सर इसको। जरूरत नहीं है शर्त बनाने की, आप जो है फा जो है उसको अतफ ले लीजिए आगे ठीक ओके है सर ना, कोई हरफे शर्त नहीं है ना हमारे पास जी सर। तो सर ये ठीक पूरा है। क्या बने मुजाफ मुजाफ अलैहि बनेंगे बनाएंगे सर क्या इसको। इसको सर मातूफ नहीं करेंगे, मातूफ कर दें इसको हम। ये जो है बिल्कुल, ये जो पहला जो जुमला है उस पर मातूफ हो जाएगा, लेकिन आगे आगे करिए इसको, पहले कंप्लीट करिए। फा को सर मैंने अभी आप बताया था लतफ, मैं जवाबी शर्त की उसमें लिया था कि अगर मैं इसको शर्त बनाता हूँ तो आगे फिर वो जवाबी शर्त की तरकीब हो गई सर। फा अच्छा, और यून इसको नबी। आतफ ले लीजिए। हाँ जी, तो अच्छा अतफ अतफ सर अभी अतफ देखते हैं, अभी बनाते हैं, कंप्लीट कीजिए पहले फिर देखते हैं, अभी आतफ ले लीजिए। फेल मुजारे वाहिद मुजक्कर गायब नून बा और ऐन बाब तफील से नब्बा युनब्बिउ माशाल्लाह, युनब। मुदारे और इसका फाइल है हुआ, और ये भी अल्लाह सुब्हान तआला की तरफ इसका मर्जा है, हुआ। हम जी जो है सर इसका मफूल हो गया, हम जो है मफूल हो गया, बा जो है वो जार हो गया और माँ जो है इसमें मौसूला हो गया। अमेलू फेल माजी जमा मुजक्कर गायब ऐन मीम लाम बाब सीन से फेल प्लस फाइल जुमला फेलिया बना दिया सर। उसके बाद सिला बन जाएगा माँ के लिए और मजरूर हो जाएगा बा के लिए और जार मजरूर होकर मुतालिक बन जाएगा युनब्बे हुम का सर। माशाल्लाह, नबियों का मुतालिक हो गया सही। तर्जुमा कीजिए, कद यालमु मा अंतुम अलैहि, सर और जिस यकीनन वो जानता है जिस पर तुम सब हो और जिस दिन वो लौटाए जाएंगे इसकी तरफ तो फिर वो बता देगा उनको साथ इसके जो उन्होंने अमल किया। सही करेक्ट। आगे बाहु अतफ है सर और अल्लाह मुब्तदा बेकुल्ले बा जो है वो जार हो गया सर। कुल्ले शाइन मुजाफ मुजाफ पहले होके मजरूर हो गया बा के लिए और मुतालिक हो गया और अलीमुन जो है वो खबर हो गई सर और ये जुमला इसमें बन गया सही, आलिमुन खबर हो गई, और बिकुल्ली शैइन जो है जार, और कुल्ली शैइन मुदाफ मुदाफ इलैह होकर मजरूर हो गया, और ये जार मजरूर किसका मुतालिक हो गया, मुतालिक सर। खबर मुकदम ठीक है जी, और खबर मौखर हो गई, मुतालिक खबर पहले आ गया, और ये पूरा जुमला इसमें हो गया। तर्जुमा तर्जुमा कीजिए शाह साहब। यकीनन वो जानता है जिस पर तुम सब हो और जिस दिन वो लौटाए जाएंगे इसकी तरफ वो बता देगा उनको साथ इसके जो उन्होंने अमल किया और अल्लाह हर चीज को जानने वाला है। माशाल्लाह ठीक है जनाब, तो वह यूमा युरजा होना जो, उसको मातूफ ही ले लीजिए पिछले जुमले पर ठीक है। ये इसकी सबसे सूटेबल तरकीब जो हमें लग रही है, क्योंकि कोई फेले शर्त हमें नजर नहीं आ रहा, मासूफ माने तो कुछ कर सकते हैं लेकिन जरूरत नहीं है, सादी सी तरकीब है, मातूफ हो गया पिछले जुमले पर। माशाल्लाह बारक अल्लाह फीक। जी चलिए जी, अब इंशाल्लाह सूरतुल फुरकान हम शुरू करते हैं, कोई इंशाल्लाह और साथी जो है वो कीजिए। जी وعليكم السلام السلام ورحمة الله وبركاته.
जी जी आप कौन कर रहे हैं? जी सर, फुरकान करेंगे या मैं कर लूं सर? जी तो कौन आप करेंगे? बिस्मिल्लाह। कर लेंगे। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تو تبارك جو ہے وہ یہ باب تفاؤل سے بارك يبارك. با را اور کاف اور باب تفاعل سے بارك تبارك يتبارك تو تبارك في الماضي كا پہلا ہی سوا ہے تبارك ماضي يتبارك واحد مذكر غائب کریں الذي اسمه موصول آگے تو موصول اور یہ نون ظالم نزل ينزل. باب تفعيل صحيح نزل ينزل فنزل فعل ماضي کا پہلے ہی سیغا ہے واحد ٹھیک ہے مذکر اس کا اس کا فائل جو ہے وہ آگے نہیں ہے تو اس میں ہوا ہی ہو گیا اس کا فائل اس کے اندر ٹھیک ہے جی اور الفرقانہ جو ہے وہ مفعول بھی ہو گیا مفعول مفعول ہے نزل گا علا آگے عبدہی علا جار ہو جائے گا عبدہی مضاف مضاف الیہ بن کے جار کا مجرور بن جائے گا اور اپنے بندے متعلق پر نزلہ ہو جائے گا. ماشاء اللہ یہ ہو گیا متعلق فعل نزل اچھا آپ پیچھے سے جوڑ لیجئے اس کو ذرا نزل الفرقان على عبده یہ پورا جملہ فعلیہ ہو گیا نا جی تو کیا بنے گا یہ الذي اسم موصول کا صلہ بن جائے گا. پورا صلہ ہو گیا ٹھیک ہے اور یہ اسم الموصول کے ساتھ صلہ جو ہے یہ مل کر کیا بنے گا مفعول بنا دیں گے کریکٹ یہ جو ہے پورا تبارک کا فائل فائل مفعول نہیں فائل بن گیا فائل. فائل ہو گیا تبارک ٹھیک ہے جی آگے چلیے لیکون للعالمین نذیرا جی لام تو وہ لام لام تعلیل لام تعلیل لام کئی ہے لام تعلیل ہے صحیح جب مدارے پہ آتا ہے تو اس کو نصب دے دے اس لیے یکون جو ہے وہ یکون یکونو ہو گیا سے ہاں یکونا ہو گیا کان یکون کے فیملی سے تو کان یکون پہلا سے گائے فعل مضارع واحد مذکر فعل ناقص واحد مضارع واحد مذکر غائب صحیح اور منصوب بسبب لام لام صحیح اب اس کا کانا کا ایک اسم ہوگا اور یہ خبر ہوگی خبر ہوگی تو اسم تو للعالمین تو جار مجرور ہو کے وہ متعلق بنے گا اور آگے یکونا یہ اس کا اسم ہو جائے گا ہوا کیونکہ آگے کوئی رفع میں کوئی چیز نہیں ہے اور کانا کی خبر نصب میں ہوتی ہے تو نظیرن جو ہے وہ خبر ہو جائے گی کانا کی. ٹھیک ہے تو یکون للعالمین نذیرہ جو ہے یہ پورا جملہ فعلیہ اور یہ جملہ فعلیہ جو ہے یہ محلن مجرور ہوگا لام تعلیل کی وجہ سے یا پھر آپ اس کو اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ لام تعلیل لام کئی کے بعد ایک ان ہوتا ہے جو ان مصدریہ ہوتا ہے وہ محذوف ہے تو ان جو ہے آگے جملہ فعلیہ کے ساتھ مصدر مول بن کے لام تعلیل کے لیے مجرور ہو گیا اس طرح سے کر سکتے ہیں وہ ڈیٹیلڈ ہے ٹھیک ہے جی تو یہ لام تعلیل کے ساتھ یہ پورا یہ متعلق ہو جائے گا کس کا متعلق ہوگا نزلہ ٹھیک ہے ترجمہ کیجیے بہت بابرکت ہے وہ جس نے نازل کیا فرقان یعنی قرآن کو اپنے بندے پر تاکہ وہ ہو جائے تمام جہاں والوں کے لیے ڈرانے والی چیز. ڈرانے والا ٹھیک ہے جی اچھا ہاں جی اب دیکھیے یہاں پہ تبارک کا جو فائل ہے اللہ دی یعنی بہت بابرکت ہے اللہ دی وہ ذات اللہ سبحانہ وتعالی نزل الفرقان جس نے اتارا اس فرقان کو تو یہاں پہ القرآن کا ایک نام الفرقان دی. فرقان کا معنی ہوتا ہے حق اور باطل کو الگ الگ کر دینا
اسی طرح ظلمات اور نور جو ہے اس کو الگ الگ کر دینے والا، توحید اور شرک کو الگ الگ کر دینے والا، واضح کر دینے والا، ٹھیک ہے جی. اسی لیے آپ دیکھیے جو غزوہ بدر ہے نا، اس دن جس دن غزوہ بدر ہوتا ہے اس کو بھی یوم الفرقان کہا گیا ہے، صحیح ہے جی. وہ دن تھا جس میں 17 حق اور رمضان باطل بالکل الگ الگ ہو گئے، صحیح جی. تو فرقان کا معنی ہوتا ہے حق، حق کو باطل سے الگ کرنا. تو یہ قرآن پاک جو ہے اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حق اور باطل بالکل واضح طور پہ الگ الگ بیان فرما دیا ہے، اب جو چاہے وہ اس سے ہدایت لے. علی عبدہ اپنے بندے پر، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اس قرآن کو اللہ تعالیٰ نے اتارا ہے، نازل فرمایا ہے. اور یہاں پہ نزل کا صیغہ باب تفعیل، یعنی تدریجن نزول جو ہے قرآن پاک کا 23 سال میں، کہ اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر، قرآن تدریج کے ساتھ وحی کے طور پر نازل ہوا. لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَذِيرًا، اور یہاں پہ یہ بات بالکل وضاحت کے ساتھ موجود ہے کہ وہ ہو جائے تمام جہانوں والوں کے لیے ڈرانے والا. اب یہاں پہ جو یکونہ ہے، لِيَكُونَ، ٹھیک ہے جی، یہاں پہ جو اس سے میں ہوا، یہ ہوا اس کا مرجع کیا ہے فرقان اس ضمیر کا؟ سے عبد کی طرف ہم اس کا مزہ لے سکتے ہیں، عبد یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تاکہ وہ ہو جائیں تمام جہانوں کے لیے ڈرانے والے، صحیح ہے جی. اور اگر کوئی اس کا الفرقان کی طرف لینا چاہے تو بھی معنی تو ہو جائے گا، اور دونوں ہی باتیں جو ہیں وہ لازم اور ملزوم ہیں، کہ جو وحی ہے وہ قرآن ہے اور جن کی طرف بھیجی گئی ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ بات بالکل واضح ہے یہاں سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ تمام جہانوں کے لیے ڈرانے والے ہیں، اور یہ قرآن بھی تمام جہانوں والوں کے لیے یہ ہدایت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے فرمایا ایک حدیث میں، اس کا مفہوم ہے کہ پہلے انبیاء جو ہیں کسی قوم کی طرف بھیجے جاتے تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ تمام ہی جہانوں کی طرف بھیجے گئے ہیں. جی جناب آگے چلیے فرقان. جی سر، یہ مجرور جو ہے یہ کس کا بنا سر؟ لام کئی کا مجرور بن گیا سر یا؟ ہاں جی لام کئی کا مجرور ہو گیا بالکل، جملہ فعلیہ جو ہے اس کا آپ لام کئی کے لیے مجرور لے لیں ڈائریکٹلی اس کو، یعنی ہم حلن جر میں کہہ لیجیے، یا پھر آپ اس کی ڈیٹیل والی ترکیب بھی کر سکتے ہیں. آپ کے لام تعلیل کے بعد ایک ان مصدریہ جو ہے محذوف ہے، اور یکون للعالمین نذیرہ جو ہے یہ مصدر مؤول کی تعبیل میں آ کے مجرور ہو جائے گا لام کئی کے لیے، صحیح ہے نا؟ اس طریقے سے بھی کر سکتے ہیں. چلیے اس طرح سے کہ اللہ عبدہی جو ہے، اللہ عبدہی پیچھے جار مجرور ہے نا سر، جار مجرور کے بعد ایک پورا جملہ ہے، کیا یہ صفت نہیں بن سکتی سر جس نے قرآن نازل کیا، جس نے نازل کیا سر اس کے لیے؟ نہیں بیچ میں لام کئی کو پھر آپ کیسے جوڑیں گے؟ لام کئی بھی تو ہے، لام کئی تو حرف جارا ہوتا ہے نا، تو متعلق ہی بنے گا، متعلق کے علاوہ کچھ نہیں بن سکتا، کیونکہ لام ہے نا، لام جارا ہے یکونہ کے ساتھ. چلیے جناب آگے. الذي اس میں موصول، صحیح. اب یہ الذي جو اس میں موصول ہے نا، یہ بدل ہے پہلی آیت میں جو الذي ہے اس کا، صحیح. چلیے تو یہ اس میں موصول ہے اور یہ بدل ہے جو پہلی آیت ہے اس میں جو الذي ہے اس کا، یعنی اب اللہ سبحانہ تعالی کی اور صفات جو ہیں وہ بیان کی ہیں اللہ تعالی نے اس دوسری آیت میں، اور چار صفات ہیں جو اس آیت میں ملیں گی آپ کو آیت نمبر 2 میں. چلیے ہم آگے. لہو جار مجرور ہو جائے گا، صحیح ہے. تو یہ متعلق ہو جائے گا، ٹھیک ہے جی، اور متعلق مقدم ہو جائے گا، یعنی متعلق خبر مقدم ہے. آگے چلتے ہیں، اس کا مقتضا دیکھیے. جی ملک السماواتی جو ہے وہ مضاف مضاف الیہ، اور السماوات اور الارض عطف معطوف ہو کے ملک اس کے لیے وہ مضاف الیہ بن گیا. ٹھیک ہوگا. ٹھیک ہے جی، تو یہ پورا جو ہے وہ مضاف مضاف الیہ کی ترکیب میں ہو کے یہ مبتدا ہو گیا، اور مبتدا مؤخر ہے اور خبر، ٹھیک ہے جی. تو بالکل اب یہاں بالکل یہ ہو گیا صلہ اس میں موصول. اچھا اب یہاں پہ جو یعنی جملہ فعلیہ ہو کر یہ پورا صلہ ہو گیا موصول کا، اور یہاں پہ دیکھیے خبر مقدم ہے نا، تو یہاں پہ آپ جو حصر کا فائدہ ہے وہ لیں گے. ترجمہ کیجیے. اسی کے لیے وہی ہے
वही है और इसी के लिए है आसमान और जमीन की बादशाहत। माशाल्लाह, बिल्कुल सर, आगे चलिए। और वाह अतफ ले लेंगे। बिल्कुल, ओके, लम हर पे नहीं, जाजा नहीं हर पे जैसा जजामा, मतलब, करेक्ट। और ये यतखिजा, इसका इतखजा यतखिज बनता है, पर इसका जो वो इस्तेफाल से है शायद, ये तो इस्तेफाल नहीं, इस्तेफाल नहीं, इख्तियार। इफ्तिहार, हाँ वो चेंज होके कुछ बनाए, पर मेरे को वो कैसे बना वो नहीं मालूम, पर इतखजा बनाए यतखिज बनाए चाहिए। बनाए, हमजा हा और दाल, दाबे इस्तियाल पर डालिए, डालिए फरकान। इफ्तियाल इफ्तियाल इफ्ताला यफ्तालो, तो करेक्ट, इतखदा, सही है, दो हमजा आ गए ना, हाँ इतखदा। इतखजा हाँ जी, अभी हमजा जो यतखिजो, है ये, हाँ ये हमजा जो है ना बाबे इफ्तियाल में तामे ही बदल जाए, तो इतखदा बन जाए, सही है जी। और ये तखिद, तो लम की वजह से इतखदा यतखिजो यतखिद, था, यतखिज हो गया वो। करेक्ट। तो ये हो गया मुदारे मजूम बसबब लम, फाइल आगे देखेंगे, आगे कोई फाइल रफा में है तो आगे नहीं है, तो नहीं है बल कोई भी, ठीक नहीं है है, जी। तो हुआ वलदन हो तो मफूल सही, वाला दिन जो है ये मफूल भी हो गया। तो ये पूरा जुमला फेलिया हो गया, वलम यत्तखिज वलदन, तर्जुमा कीजिए। और नहीं बनाया उसने कोई औलाद। बिल्कुल ठीक है जी। तो ये मातूफ हो गया पहले जुमले पे। दूसरी सिफत, आगे चलिए। वाव फिर से अतफ ले लेंगे, और लम फिर से हरफे नहीं, और काने कोनू ये हरफे ले नाकिस, और मुजारे वाहिद मुज़क्कर गायब, लम की वजह से यकून हो गया वो। यकूनु से यकून हो गया, क्योंकि वाव साकिन में था, नून भी साकिन में आया, तो दो साकिन जमा हो गए, तो कमजोर हरफे लत गिर गया, तो यकून नहीं होता, वाव गिर जाता है, यकून हो जाता है, ठीक है जी। तो ये हो गया मुदार, इसको फेले नाकिस लिखे तो ज्यादा अच्छा है, तो यहाँ भी हमने मुदारे लिख दिया था, ये फेले नाकिस कहलाता है ना, मुदारे कह सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है, सर ये ये ज्यादा बेहतर है वाहिद फेले मुजक्कर गायब नाकिस। ही है ना, काने यकूनु ही है बस, आप वो जी नहीं वाव। कहा, बिल्कुल वाव गिरा हुआ, ये यकून जैसे है ना, यकूना ऐसे, यकूनू जो है उसका वाव ड्रॉप हो गया, क्योंकि लम आया तो नून साकिन हो गया ना, तो दो साकिन जमा होगा, तो ये हो गया मुदारे ना फेले नाकिस। और ये हो गया मज़ूम बसबब लम। अच्छा, अब इसका एक इसम होगा और ये खबर होगी, जी लहू तो जार मजरूर के मुतालिक बनेगा, और शरीकुन जो है वो यकुन का इसम बनेगा। ठीक है जी। तो अब ये जो लहू है इसको आप मुतालिक खबर या काय मकाम खबर मुकद्दम कह देंगे, ठीक हो गया। और शरीकुन जो है ये हो गया इस्मो यकुन, फिल मुल्क जो है ये मुतालिक हो जाएगा, जार मजरूर के मुतालिक शरीक का मुतालिक हो शरीक जाएगा, का सही है जी, मुतालिक, ये करेक्ट, ठीक है जी। अच्छा, अब ये भी पूरा जुमला फेलिया हो गया, लम जोरदार नाफी के साथ तर्जुमा कीजिए। और नहीं बनाया उसके, और नहीं है उसके लिए कोई शरीक बादशाहत में, उसके मुल्क में। उसकी बादशाह, माशाल्लाह, आगे चलिए। वाव अतफ ले लेंगे, खलक तो पहला सेगा हो जाएगा, खलक या खलको, तो खलक पहले माजी वाहिद मुज़क्कर गायब, सही, और आगे जो है हमें कोई इस्म कुछ नजर नहीं आ रहा, तो इसका फाइल हुआ हो गया जो इसके अंदर ही, जी। और कुल्ले शहीद सही। तो मीन्स कुल्ला ये नसब में है, तो खलक का वो बन जाएगा क्या कहते हैं मफूल, और कुल्ले शहीद जो है वो मुदाफ मुदाफिले बनेगा। ठीक है जी, मुदा मुदाफिल ओके, ये मफ़ूल भी ही हो गया खलाफा, सही, आगे अतफ अब ये फा अतफ ले लेंगे, और कद्दर युकद्दिरु ये फेल है, तो तफ़ील से कदरा,
सही तो ये तरीका से माजी वाहिद मुज़क्कर गायब इसका फाइल भी और हुआ है, वो जो हु जो है मफ़ूल हो जाएगा। है मफ़ूल भी सही। और तकदीरन जो है क्या हो जाएगा, ये सर कदरा फेल है ना, फेल कदर आए तो तकदीरन वो तफ़ील का ही मजदर है मतलब तो ये मफ़ूल मुतलक हो गया। सही है, मफ़ूल मुतलक। और ये भी पूरा जो है बेसिकली दो जुमला फेलिया है, वखलाक कुल्ला शई एक जुमला फेलिया है, और फकदरहु तकदीरन ये दूसरा जुमला फेलिया है, तो ये मातूफ हो गया। दो जुमला फेलिया जो है ये मातूफ हो गए एक दूसरे पे। ठीक है जी। और ये वाला जो जुमला है वखला कुल्ला शाहीन, ये पीछे जो तीन जुमले हैं उन पे माजू। ठीक और उसने पैदा किया हर चीज को, बस उसने अंदाजा किया उसका अंदाजा करना। कीजिए। अंदाजा माशाल्लाह। तो देखिए जनाब, ये सूरतुल फुरकान जो है ना, इसमें जो ईमानियात है ना, अल्लाह पर ईमान, तौहीद, अल्लाह के रसूल पर ईमान, नबुवत, रिसालत, आखरत, किताब, मलाइका, ये जो इसमें जितनी भी ईमानियात है ना, और जैसे फकद्दरहु तकदीरा, यहाँ पे कौन सा रुकन है ईमान का बताइए, जिसका नाम नहीं लिया मैंने अभी। तकदीर, तकदीर पर ईमान ठीक है लाना, जी। ईमान हाँ, तकदीर अच्छी और पर बुरी फर्ज। तकदीर तो बना। बिल्कुल। तो ये छह की छह जो अरकान ईमान है ना, इस सूरत में आपको बार बार मिलेंगी। ठीक है जी। यानी ऐसा नहीं कि छह बार बार आएंगे, लेकिन ये छह जो अरकान ईमान है जी, जो कि दीन का सेकंड स्टेज है, हमें पता है हदीस से जिब्रील की रूह से, ईमान बिल्ला। कुतुबी व रुसुली वल सही यौमिल है जी। आखिर बिल्कुल। वल कदर मलाइका, बिल्कुल खैरिही बिल्कुल करेक्ट है जी। अंतुमिना बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही व यौमिल आखिरी व कदरि खैरिही व शर्रिही। तो ये जो छह ईमान है ना, ईमानियत आपको सूरतुल फुरकान में कई बार मिलेंगे। जो दूसरी आयत है इसमें अल्लाह सुब्हानहु तआला की तौहीद और शिर्क का रद है, कि वही है जिसके लिए आसमानों और जमीन की बादशाहत है। यानी हुक्म अगर किसी का चलता है आसमान और जमीन में तो वो सिर्फ अल्लाह। वलम यत्तखिज़ वलदा, और उसने कोई बेटा नहीं बना। तो इसमें उन तमाम लोगों का रद है जिन्होंने अल्लाह ताला का कोई बेटा या अल्लाह ताला की बेटियां ठहराया है, जैसे यहूद व नसारा या मुशरिकीन अरब जो थे, वो जो बेटियां कहते थे वरिष्ठ, उन सबका रद है। वलम यकुल्लहु शरीकुम फिल मुल्क, और इनमें उन सब लोगों का रद है जो कहते हैं कि जो आसमान और जमीन की तदबीर है उसमें कुछ और लोगों का भी शिरकत है, या वो भी कुछ पावर रखते हैं। उस किस्म के भी हर किस्म के शिरक का रद है इसमें। वह खलक कुल्ला शई, और उसने हर चीज को पैदा किया है, फकद्दरहु तकदीरा, और उसकी तकदीर को मुकद्दर मुकर्रर कर दिया है, खूब मुकर्रर करना। सुभान अल्लाह। चलिए आगे चलते हैं। चले एक काम करते हैं कि अब जो तीसरी आयत है वो अगले पेज से है, उसको इंशाल्लाह हम अगले हफ्ते करेंगे। अभी हमारे पास 5 मिनट हैं, तो जरा ऐसे ही अब हमने ईमानियात की बात की है, तो हदीसे जबरील जो है वो हमने पढ़ी थी, उसको जरा सा रिवाइज कर लेते हैं। और हम ये जानते हैं कि
حدیث جبریل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جبریل علیہ السلام کو جواب دیے ہیں وہ کیا تھے؟ پھر بھی ایسی یاد دہانی تذکیر کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اس چیز کو ذہن میں رکھا کریں. ایک دن صحابہ رضی اللہ عنہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, تو دیکھا ایک شخص آتا ہے جس کے کپڑے بہت ہی سفید, بال بہت ہی کالے, اس پہ کوئی سفر کی علامت نہیں تھی, اور صحابہ کہتے ہیں کہ ہم میں سے ان میں اس کو کوئی جانتا بھی نہیں تھا. تو بڑی حیرانی کی بات صحابہ کے لیے اس لیے تھی کہ اگر کوئی مدینہ کا یا قریب کا رہنے والا ہوتا تو ہم میں سے کوئی اس کو جانتا, یا پھر اگر وہ سفر کر کے آیا ہوتا تو اس پہ کوئی سفر کے آثار ہوتے, لیکن دونوں باتیں نہیں تھی. تو تعجب ہوا صحابہ کو. تو وہ شخص آیا اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور اپنے گھٹنوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنوں سے ملا کر بیٹھ گیا اور اپنے ہاتھوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رانوں پر رکھ دیا. اب دیکھیے جو اسٹوڈنٹ ہوتا ہے نا, اس کے آداب بھی اس حدیث میں موجود ہے کہ وہ بڑی ہمبلنس کے ساتھ اپنے کوشچنس کو اپنے استاد سے کرتا ہے. پھر اس نے پہلا سوال کیا, یا محمد اخبرنی عن الاسلام, کہ مجھے آپ بتائیے اسلام کے بارے میں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جواب دیا, انت اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وان تقیم الصلاۃ وتؤتی الزکاۃ وتصوم رمضان وتحج البیت ان استطاع الیہ سبیلا. تو پہلا جو سوال تھا اس کا وہ تھا اخبرنی عن الاسلام, اسلام. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اسلام کے جو پانچ ارکان ہیں وہ بتائے. وہ کیا کیا ہیں جی؟ شہادت, صلاح, صوم و رمضان, زکاة اور حج و بیت اللہ, جو اس کی استطاعت رکھتا ہو. یہ فرض ہے, یہ چاروں چیزیں فرض ہیں ہر مسلمان پر انڈیویجولی. اس شخص نے جواب دیا صدقتا, کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اے محمد آپ نے سچ کہا. عمر رضی اللہ عنہ جو کہ راوی ہیں اس حدیث کے, فرماتے ہیں ہمیں بہت تعجب ہوا کہ یہ کیسا سائل ہے, کیسا پوچھنے والا ہے جو سوال بھی کرتا ہے اور تصدیق بھی کرتا ہے, یعنی ان کو کوئی بات اس میں عجیب لگی. پھر اس نے دوسرا سوال کیا, اخبرنی عن الایمان, مجھے ایمان کے بارے میں بتائیے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الاخر والقدر خیره وشره وبالقدر خیره وشره. تو ایمان جو ہے وہ ہے ایمان باللہ, اللہ پر ایمان, ملائکہ پر ایمان, اللہ کے ملائکہ پر ایمان, کتب پر ایمان, رسل اللہ کے رسولوں پر ایمان, آخرت کے دن پر ایمان, آخرت پر, اور آخر میں قدر پر ایمان, ٹھیک ہے جی, اچھی اور بری تقدیر پر ایمان. تو یہ ایمان جو ہے اس کے چھ ارکان ہیں. اب ہر رکن جو ہے اس میں بڑی ڈیٹیل ہے اور ہم ماشاءاللہ سب جانتے ہیں ان ڈیٹیلز کو. تو یہاں پہ ایک اور بات, اسلام اور ایمان جو ہے وہ ایسے ورڈز ہیں جو انٹرچینجبلی یوز ہوتے ہیں. ہم نے دیکھا ہے انٹرچینجبلی یوز کرتے ہیں مسلمان صحیح ہے جی, مسلم مومن, انٹرچینجبلی یوز ہوتے ہیں اسلام اور ایمان. لیکن جب یہ ساتھ استعمال ہوں گے نا, دونوں جب ساتھ ساتھ استعمال ہوں گے, تو پھر معنی فرق ہوگا. اسلام سے معنی ہوگا ظاہری عبادات اور ظاہری جو ایکٹس ہیں نا وہ اسلام ہے, اور ایمان جو ہے نا یہ سب دل والی بات ہے, دل سے ایمان لانا, ٹھیک ہے جی. اسی آدھے کے سورت الحجرات کی بھی جو آیت ہے اس سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے اسلام اور ایمان میں فرق ہے. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا, ٹھیک ہے. اچھا پھر جب اس شخص نے کہا صدق, کیا آپ نے سچ کہا. پھر اس نے تیسرا سوال کیا, اخبرنی عن الاحسان, ہاں جی کون بتائے گا کیا جواب دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ وان لم تکن تراہ فانہ یراک
कि एहसान ये है कि तू अल्लाह की इबादत ऐसे कर जैसे तू उसे देख रहा हो, और अगर तू उसे नहीं देख रहा तो ये तो जान ले कि वो तुझे देख रहा है। ये है एहसान। एहसान करने वालों को बोलते हैं मुहसिन। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में देखे कितनी दफा है, इन अल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन। एहसान क्या है? ये ना दीन का सबसे हाईएस्ट लेवल है। फर्स्ट स्टेज है दीन का इस्लाम, सेकंड है ईमान, और थर्ड है एहसान। एहसान का मतलब है हर चीज को परफेक्ट करके करना, अल्लाह की इबादत को, अल्लाह ताला के जो अहकाम है उन पे अमल, जो मुहर्रमात है उनसे बचना, जो चार मामलात अखलाकियात हैं, ये सब काम बेस्ट तरीके से चलो करने की कोशिश करना, इसको बोलते ना हैं एहसान। आपको इसको क्या बोलते हैं जी? एहसान। का अन्न अंतबुद अल्लाह का अन्न का तरह हो, कि तो अल्लाह की इबादत ऐसे करे जैसे तू उसे देख रहा है। अब आप सोचिए कि अगर कयामत वाले रोज जन्नत में मोमिनीन मुस्लिम जब अल्लाह को देख रहे होंगे और उन्हें कहा जाए कि अल्लाह को सजदा करो, तो वो किस तरह से सजदा करेंगे? आप सिर्फ उस बारे में सोचिए, ठीक है जी? अब ये एहसान में भी हाईएस्ट लेवल है। एहसान खुद हाईएस्ट है, उसमें भी दो लेवल। हायर लेवल, हाईएस्ट लेवल ये है कि अल्लाह की इबादत ऐसे की जाए जैसे उसे देख रहे हो। तो सोचे कैसे इबादत होगी वो, वल्लम तकुन तरा हो, अगर तू उसे नहीं देख रहा, ये लेवल पे नहीं पहुंचा अभी, इन्ना हो यार, तो वो तुझे जरूर देख रहा है, ये बात जहन में। अल्लाह की इबादत ऐसे कर कि वो तुझे देख रहा है। सही जी, ये है एहसान। फिर फरमाया सदर, और फिर और भी कुछ सवाल किए कयामत की निशानियों के बारे में, और फिर वो शख्स चला गया। तो उमर रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं, फरमाया कि हम कुछ देर तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे रहे, और जब फिर कुछ देर बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, या उमर तदरी साहिल, क्या तुम जानते हो कि वो पूछने वाला कौन था? फरमाया अल्लाह व रसूल आलम, अल्लाह उसके रसूल बेहतर जानते हैं। फरमाया इन्नहु जिब्रील, वो जिब्रील अलैहिस्सलाम थे। वो आए थे तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने, दीन अकुल, सही है, दीन सिखाने, रिलीजन तुम्हें सिखाने, तुम्हारा दीन सिखाने आए थे। और ये हैं दीन के मरातिब, इस्लाम पहला, ईमान दूसरा, और एहसान हाईएस्ट लेवल। चलिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी सी तरकीब भी हो गई। तो इंशाल्लाह जो है हम अगली क्लास में सूरतुल फुरकान को कंटिन्यू करेंगे, और साथ ही जो है वो भी पार्टिसिपेट करें। कोशिश करिए थोड़ा सा एनालिसिस कीजिए, और आपने कोई एक्सपर्ट बन के नहीं आना है, हम लोग मिल के सब करते हैं, कोई एग्जाम वाली बात तो नहीं है। इससे कोशिश कीजिए कि और साथ ही भी पार्टिसिपेट कीजिए, इससे इंशाल्लाह आपका जो इल्म है उसमें पुख्तगी आएगी। بارك الله فيكم والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا مستر، جزاك الله خير. وجزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، حياكم الله.